वुलन के खास के साथ ही, और उसमें जो पेडेस्ट्रियंस थे वो उसकी चपेट में आ गए। 9 लोग उसमें दब गए और इमीडिएटली लोकल्स पुलिस पार्टीज़ वहाँ पहुँची तो इनिशियली 4 लोगों को ज़िंदा वहाँ से निकाल लिया गया, बट उसके बाद परसिस्टेंट एफर्ट लगाई गई क्योंकि स्नो का डेप्थ बहुत ज़्यादा थी, और उसमें 2 लोग और निकाले गए जो कि हॉस्पिटल में पहुंचकर उनकी डेथ हो गई, और 4 लोग जो थे वो ज़िंदा निकले, 9 लोग थे। तो उसमें फिर आफ्टर डूइंग लीगल फॉर्मेलिटीज़ वार्निंग में फैमिलीज़ को हमने डेड बॉडीज़ दे दी। जब इतना स्नोफॉल हो रहा है तो अननेसेसरी मूवमेंट लोगों को अवॉइड करना चाहिए, और उससे वार्निंग की सिचुएशन थी और तभी ये इंसिडेंट हुआ।